माय नेम इज नीरज की। आज हमारी वीडियो एडिटिंग की वर्कशॉप किया जिसमें हमने अपनी एक प्रोफेशनल वीडियो को एडिट किया और उसमें हमने इंट्रो, आउट्रो और टाइटल्स वगैरह ऐड करना सीखे हैं। इंट्रो हम कहाँ से और कैसे ले सकते हैं, इसके लिए हम टाइटल्स पर जाएंगे। टाइटल टेम्पलेट्स, इसमें हमारे पास डिफरेंट इंट्रो के टेम्पलेट्स हमें मिल जाते हैं। प्रो में होते हैं, कुछ होते हैं, आप अपनी चॉइस है कि आप कौन सा यूज करना चाहते हैं। आप साउंड इफेक्ट लेने के लिए हम ऑडियो पे जाएंगे, यहाँ से साउंड इफेक्ट ऐप पे ओपन करेंगे। यहाँ से इंट्रो से डायरेक्ट होता हुआ साउंड इफेक्ट ले सकते हैं। इसमें कोई भी चूज करूंगी और उसको ट्रैक करके अपनी इंट्रो के नीचे लगा के वहाँ पे उसका ड्यूरेशन सेट करके मैं इंट्रो को भी शुरू